pronounce at the lotus feet of our beloved Sai. Good evening and a very warm welcome to all. Today we all have gathered for a musical tribute to Sai, a special concert specially organized in remembrance of our beloved Sai. Please put your hands together to welcome on stage Shri Raviraj Nasiri Ji, who has especially come from Mumbai for this very performance. Shri Raviraj Nasiri Ji is a well-known and acclaimed ghazal and bhajan singer who has been performing for more than 20 years. His soulful performances have earned him a repute both in a number of cities across India and abroad. Shri Raviraj Ji belongs to the rare category of artists who have tapped into the ever-flowing creativity and love of their hearts and transformed them into divine language of music. He regularly performs on Mumbai Doordarshan, Sanskar, Sony World and other TV channels in India and abroad. More than 500 devotional compositions are attributed to him, and renderings of his bhajan compositions are heard in more than 120 countries. My most humble pranams at the lotus feet of my beloved Bhagwan. I would like to really thank from the bottom of my heart to the organization of Delhi Satya Sai organization. Officially, for the first time, I am performing in this great auditorium of our beloved Swami. Jai Ganaraya.
साक्षात परब्रह्म साए गुरु वंदना सत्य साई साक्षात परब्रह्म साई गुरु वंदना सत्य साई साई जननी
तुम तेरे बिना लोगे तो मैं जीते लूंगा, तुम प्रेरणा दोगे तो मैं जीते लूंगा। Thank you.
100% sure that my Swami is right here, because I'll tell you one incident. In 92, Pratapji, abe Pratapji suniye, I was in Toronto, I was performing, and my wife was sitting in Prashanti Nilayam. And you know the population of this world, where I myself stand. Swami asked my wife, where is that black boy? कहाँ है रवि, कहाँ है? तो जैसी मेरी वाइफ अर्चना बोलने को गई कि स्वामी हाँ आई नो लास्ट नाइट टोरंटो में बहुत अच्छा प्रोग्राम किया, मैं वहाँ था. एंड when she, my wife called me, and when I literally started crying, because that day one Sardar ji came on the stage after my 3 hours performance, and he was crying. He said, I never gone to Gurudwara, I never gone to any temple, I'm very nasty kind of person, he told me, but after listening your bhajan, the glory of Bhagwan, I can feel something that there is a God in this earth. So main hamare bhai sahab ki ek farmaish thi, कुछ साउथ इंडियन स्टाइल में उनको सुनना था तो प्रस्तुत कर रहा हूँ. Yeah.
most popular bhajan in Sai world. I'll tell you what happened, the story behind this composition. I was literally begging when I came to Mumbai to see my lord. And those days I was a college boy, I was not allowed to sing, not even allowed to sit in the front. So I was literally begging, mere ko thoda samne par baithne do bas. But nobody was listening. So one gentleman came, acha chalo itne tum kar rahe ho, maska boli se kar rahe ho, chalo samne baith jao. पर गाना नहीं, हाँ गाना नहीं, जब तक टोकन नहीं मिलेगा हम गाएंगे कैसे। मुझे अभी भी याद है 8:10 का वक्त था, स्वामी केम ऑन द डायस इन धर्मक्षेत्र मुंबई, आई वॉज कंप्लीटली अननोन फिगर। एंड स्वामी ने इंदु भाई से कहा कि वो सामने एक ब्लैक बॉय बैठा है, बहुत अच्छा गाता है, नागपुर से आया है, छिंदवाड़ा से आया है। निमिष भाई स्टार्टेड सर्चिंग, मैंने कहा यस, मैंने उंगली उठाई क्योंकि अकल तो थी नहीं उस समय। मैंने कहा यस आई एम अ सिंगर, आई डोंट क्लेम टुडे आई एम अ सिंगर, आई एम स्टिल लर्निंग, बट दैट डे आई टोल्ड यस, मैंने कहा आई कैन सिंग, सो आई वाज आस्क्ड टू सिट इन द फ्रंट। तो उस समय मैंने वो निराकारी अल्लाह वाला गाना गाया था, बहुत बाबा को पसंद आया। तो रात को स्वामी ने कहा कि आज हम इसका प्रोग्राम सुनेगा, तो ये भजन भगवान के सामने गाया था। साईं प्रशांति मंदिर तेरा, तेरा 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 प्रशांति मंदिर तेरा, प्रशांति मंदिर प्रशांति मंदिर से, साईं प्रशांति मंदिर तेरा, यहाँ साईं भक्तों का होता है नित्य नया।
केम अगेन आफ्टर 10 मिनट्स. सबने पैकअप कर लिया था, हारमोनियम तबले जो भी हैं, जाने वाले गए, कोई गाड़ी चालू कर रहा है कोई. स्वामी स्टूड इन फ्रंट ऑफ मी एंड टेलिंग मी लाइक दिस, एई मेरा अभी मन नहीं भरा है, कैन यू सिंग वन सॉन्ग फॉर मी. मैंने मन के अंदर बोला, भगवान तुम बैठो रात भर, मैं रात भर गाने को तैयार. तो ये गाना मैंने जब स्वामी के सामने गाया था तो स्वामी मटेरियलाइजेस अभिभूति. And he gave me and he asked me one question. Who is the composer of this song? तो थोड़ी अकल तो दी थी भगवान ने. मैंने कहा, स्वामी आप ही कंपोजर हैं, कुछ नहीं. हाँ मालूम है, मालूम है. Like that Swami told. There are several stories I will share. और कितना समय है? एक और. We have the time. Sai ma sai ma sai ma sai ma sai ma sai ma
सत्य प्रेम को साथ लेकर छोटे हो लेकिन बहुत बड़ा काम आपने हाथ में बाबा ने आपको सौंपा है और बहुत प्यार से आप कर रहे हैं, इसके लिए जोरदार तालियां सीमा जी के लिए। हमारे अशोक मेहता जी भी हमारे पुराने मित्र हैं। नागराज भी आया नहीं आया, चलो कोई बात नहीं। आई हैव सो मेनी फ्रेंड्स, थैंक यू मैडम, थैंक यू सर। ये कैसी कल्पना है सर कि मैं मतलब व्हेन आई रोट दिस सॉन्ग आई मायसेल्फ स्टार्टेड क्राइंग इन शिरडी। क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं, चाहे कोई भी संस्था हो, आजकल कोई बड़ा आदमी है पास मिल जाता है उसको, जाके पाँच मिनट में अपने आगे निकल गए। तो ये भजन मैंने उन भक्तों के लिए लिखा है जो बाबा के लिए तरस रहे हैं शिरडी जाके। कभी कभी उनको पास नहीं भी मिलता है लेकिन वो अपने खिड़की में से भगवान का मुख दर्शन उसको कहते हैं, तो वो भजन आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। और अच्छा लगे ताली में स्वागत करिएगा। एक खिड़की से तेरा भोला चेहरा देख डाला,
तुझे देखते ही रो पड़ा था मेरा अंदर मन, मुख दर्शन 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 मुख दर्शन दर्शन मुख दर्शन दर्शन मुख दर्शन एक खिड़की that
सब तेरे ही बंदे हैं, तुझे बेहद चाहने वाले मुख दर्शन करते हैं। तेरा चेहरा देखते ही लगता क्यों रोने को मन, मुख दर्शन दर्शन Swami was coming from Bangalore to Puttaparthi. Those days cassette ka zamana tha. To Baba ne pura Bangalore tak mere dono audio CD suna. Aur wo dono cassette ko aisa haath mein rakhe, student ke upar aisa throw kiya, tomorrow morning you must prepare all this song. Raat bhar bacche sab Krishna Madhava ye ro main gaunga jab sare bhajan unhone taiyar karke. Aur baad mein kaha jab tumhara kaam ho jayega तो गोपुरम में जब गाय का दूध दोएंगे उस समय उस कैसेट लगा देने का, तो गाय विल गिव मोर मिल्क। दैट वाज स्वामी स्टेटमेंट फॉर दीज भजन्स। इसमें तीन अंतर है, मैं तीनों गाऊंगा, बहुत बढ़िया है। राजेश खन्ना साहब आपका स्वागत है, बहुत देर में नजर गई, उसके लिए क्षमा चाहता हूँ। गलत एरिया में बैठ गया सर। कोई बात नहीं, हमारे बड़े भाई हैं, बहुत पुरानी पहचान है हमारी। इज लाइक एल्डर ब्रदर टू मी, आई रियली वेलकम यू, थैंक यू। सागर से गहरा है प्यार, सागर से गहरा है प्यार तेरा, सागर से गहरा है प्यार, सागर से गहरा है प्यार।
सजाए हैं तेरे लिए, तुझस बढ़ते ही रहता है प्यार। गाएंगे तो कैसे गाएंगे देखिएगा। सागर से गहरा है प्यार तेरा, सागर से गहरा। सागर से गहरा वेलकम एवरीबॉडी हियर। एक गीत जो है वो काफी मुझे फरमाइश लोगों ने की, ये स्वामी के सामने मैंने 2002 या 2003 में मैंने गाया था। आई टेल यू द स्टोरी, आषाढ़ी का प्रोग्राम था और पूरा हमारा प्रोग्राम होने के बाद बाबा वेंट इन द रूम एंड ही वॉज टेकिंग ब्रेकफास्ट। प्रोग्राम खत्म होने के बाद मुझे इंदू भाई ने बुलाया, बोले रवि जल्दी आओ जल्दी आओ। तो मुझे लगा इंटरव्यू मिल रहा है, वैसा था नहीं। स्वामी वो मैं ये गाना गा रहे थे अंदर सुनने के बाद, आषाढ़ी आई है, आषाढ़ी आई है, आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। Thank you.
मेरा नाम है सहारा। Thank you.
चंद्र में कैसे, जो भी यहाँ म्यूजिकल माइंडेड बैठे हैं सभी, अशोक जी एंड एवरीबॉडी, ये एक प्रयास है मेरा कि बाबा के कंपोजन जो है वो सूफी स्टाइल में करेंगे, और मैं आदरणीय चीमा जी से रिक्वेस्ट करने वाला हूँ बाद में कि एक वी विल डू वन सीडी प्रोजेक्ट इफ गॉड परमिट्स, स्वामी परमिट्स। पूर्ण चंद्र में कैसे दर्शन देते थे भगवान, याद है ना, ये याद है ना जो शब्द है ये हम स्वामी से भी कह रहे हैं और स्वामी हमसे कह रहे हैं याद है। पूर्ण चंद्र में कैसे दर्शन देते थे भगवान, याद है ना, याद है ना, प्रेम स्वरूप लारा कह के बुलाते, प्रेम स्वरूप लारा कह के बुलाते भक्तों को भगवान, याद है ना, याद है ना, चंद्र में कैसे कैसे।
एक दो चीजें और जैसी आपकी आज्ञा, एक और सूफियाना स्टाइल का पेश करता हूं सर। वो जब सहारे की क्या बात सर, वन सॉन्ग वॉज कंपोज ऑन 9/11 आई वॉज इन वॉशिंगटन, आई वॉज देयर व्हेन दैट इंसिडेंट टू प्लेस, आई हैड कपल ऑफ कॉन्सर्ट्स देयर एंड व्हाट हैपेंड, आई केम बैक टू न्यूयॉर्क एंड आफ्टर 4 days the FBI is visiting all the Asian residence places like Pakistanis, Indian, no matter. So they came to my friend's house, his name is Pankaj, and they started questioning him. What is your name? He asked me. I said, I am Raviraj Naseri. Oh, Naseri Ansari, you are Muslim? I said, no, I am. Maine genuine nikal ke dikhaya, maine kaha I am a Brahmin, Maharashtri, and very diplomatically, I handled the matter, and after 2 hours of questioning, they went very with happy mood. So my friend was very okay. तो मेरा दोस्त बोलता है, रवि आज कुछ बना दे यार भाई। तो रात को 1 बजे ये गाना मैंने कंपोज किया था। You may not like couple of lines in this composition because इसमें पहली लाइन तो बाबा को ब्लेम कर रही है, लेकिन उसका जवाब जो बाबा ने दिया है वो बड़ा सुनने लायक। डोंट कीप योर माइंड हियर एंड देयर, बिकॉज हमारे साईं भजन में अपने जो बाबा के भजन होते हैं उसमें जो भजन मंडली वाला मामला है पूरा, यहां ये सोलो भजन है। इट्स कंप्लीट, माई इमोशन इज इन्वॉल्व इन दिस सॉन्ग। I know you all are recording, no problem. Don't buy the CD. अभी CD का जमाना भी खत्म हो गया। पहली लाइन देखिए क्या है। नरविला जी प्रस्तुत करा रहा हूं। जब सहारे की भगवान, व्हेन आई वाज एक्चुअली नीड ऑफ हेल्प यू नेवर केम एंड रन फॉर मी, माय गॉड। सुनिए, जब सहारे की जरूरत थी मुझको तुम क्यों नहीं आए साए, तुम क्यों नहीं आए साए, कहां थे जब सहारे की जरूरत मुझे thank you.
तस्वीरें लगा रखी है सबके हृदय में नाम की तेरे गंगा बहती रहती है जब अकेला मैं पढ़ ही गया था जब अकेला पढ़ ही गया था तुम क्यों नहीं आए तुमको जब पुकारा था दिल से तुमको तुम क्यों नहीं आए सनाए तुम क्यों नहीं आए सनाए। अभी देखिए बाबा ने अभी तक तो टॉलरेट किया बाबा का जवाब सुनिए और बहुत जोरदार दी समझ के सुनेंगे तो ताली आपसे आप बजने लगेगी ऐसा लगता है। अभी बाबा कह रहे हैं कैसे सोचा रे पगले तूने कैसे छोड़ तुम्हें सकता जरूरत थी बाबा तुम्हारी मुझे जरूरत थी बाबा तुम्हारी तुम क्यों नहीं आए सा तुम क्यों नहीं आए सा। Krishna, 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 Krish
चरण सरोज रज निज मन गुर सुदा बिरनु रघुवर विमल जसो जो दायक फल Sarah.
I would like to thank Lord Bhagwan for making this program successful, and would like to thank the Sai organization of Dindi State. And I hope you all enjoyed. Thank you very much. The devotee is sitting in the train, and lot of devotees are praying and requesting him ki aap prashanti nilayam ja rahe ho to bhai hamare liye ek cheez zarur leke aana. Ek vyakti ne bhi nahi kaha ki mere liye vibhuti leke aana, ya mere liye locket leke aana, ya baba ka literature leke aana. सबके मुंह से ये ले, जब वापस आओगे तो भगवान बाबा को साथ लेकर आना. ऐसी इस भजन की एक थॉट बनाया है, और वो पूछता है. मैं डेफिनेटली ये मैं कमेंट्री भी जो इसमें करूंगा अच्छा रहेगा. बहुत अच्छा तबला बजाया कमल भाई, और बढ़िया मजा आया. हमारे गिटारिस्ट भी बहुत अच्छे, सभी ने अच्छा काम किया. बाबा को लेकर मेरा एक संदेशा बाबा के चरणों तक दे कर बाबा को लेकर. अपना लाल पीता पहर के साथ
से जी ऊपर से गाता हूं। तुमने ऐसा काम बताया मैं कभी नहीं कर सकता, संसार का जो अधिकारी है कैसे अधिकार मिला था, प्रकट हुए भगवान, प्रकट हुए यार कहां मुझे ले चलो जहां ले जा। प्रकट हुए और कहां मुझे ले चलो जहां ले जाना, बाबा को ले कर। अब ये अंतिम अंदर आवेश करा हूं प्रेम मुदित मन से।
Bye.